दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Samsung Galaxy M31 की अनबॉक्सिंग और क्विक रिव्यू के साथ में गिव अवे भी करने वाले हैं इसी डिवाइस का। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं Samsung Galaxy M31 के बारे में और ज़्यादा और पार्टिसिपेट करना चाहते हैं गिव अवे में, तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। तो दोस्तों सबसे पहले करते हैं क्विक अनबॉक्सिंग Samsung Galaxy M31 का और फिर बात करेंगे इसके फीचर्स के बारे में। लेकिन अनबॉक्सिंग करने से पहले एक छोटा सा सवाल कि आप Samsung Galaxy M31 की कौन से और वीडियोस चाहते हैं या फिर किसी और पर्टिकुलर फ़ोन के साथ में कंपैरिजन चाहते हैं, तो वो आप नीचे हमें कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। चलिए अब चलते हैं पहले क्विक अनबॉक्सिंग की तरफ। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं Samsung Galaxy M31 का बॉक्स के फ्रंट साइड पे फ़ोन का पिक्चर आपको देखने को मिल रहा है और यहाँ लिखा है M31। चलिए अनबॉक्स कर लेते हैं इस बॉक्स को और देखते हैं कि कैसा हमें देखने को मिलता है Samsung का Galaxy M31। तो दोस्तों बॉक्स में हमें सबसे पहले देखने को मिलता है यहाँ पर एक एनवलप, जहाँ पर दिया गया है एक सिम इजेक्टर टूल और कुछ डॉक्यूमेंटेशन। इसके बाद हमें देखने को मिलता है ये फ़ोन जो कि हमारे पास अवेलेबल है ब्लैक कलर में। चलिए इसको एक बार साइड में रख लेते हैं और चलते हैं कुछ और बॉक्स कंटेंट की तरफ। और दोस्तों इसके बाद हमें देखने को मिल रहा है सैमसंग का अडेप्टिव फास्ट चार्जर जो कि आता है 15 वॉट की आउटपुट रेटिंग के साथ में। और लास्ट में हमको देखने को मिलता है एक डेटा केबल जो कि है USB Type-C पोर्ट में। और दोस्तों ये है सैमसंग का Galaxy M31 जो कि हमारे पास अवेलेबल है ब्लैक कलर में। हालांकि यहाँ पर आपको एक ब्लू कलर का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। अब अगर हम बात करते हैं इस फ़ोन की डिज़ाइन से, तो ये काफ़ी ज़्यादा मैच करता है सैमसंग Galaxy M30s से। जी हाँ, लगभग वैसा ही डिज़ाइन है। लेकिन दोस्तों इस डिज़ाइन का खास बात यह है कि इस फ़ोन में आपको 6000 mAh का बैटरी देखने को मिलता है। लेकिन इस फ़ोन को देखकर या फिर हाथ में लेकर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि इस फ़ोन में आपको 6000 mAh का बैटरी देखने को मिल रहा है। जी हाँ, इस फ़ोन का जो वेट है वो है 192 ग्राम और यहाँ पे जो थिकनेस है वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है। तो इस फ़ोन को हाथ में लेकर आप बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि इस फ़ोन में हमें 6000 mAh का बैटरी देखने को मिलता है। यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ फ्रंट साइड की, तो इस फ़ोन में आपको एक वाटर ड्रॉप नॉइज़ डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है। चलिए अब इस फ़ोन को जल्दी से मैं ऑन कर लेता हूँ और साथ ही यहाँ पर लेते हैं इस फ़ोन का फिजिकल ओवरव्यू। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है एक वाटर ड्रॉप नॉइज़ डिस्प्ले जिसमें कि दिया गया है फ्रंट कैमरा। इसके ठीक ऊपर की तरफ आपको देखने को मिल जाता है ईयरपीस। करते हैं राइट साइड की तरफ, तो दोस्तों यहाँ पर हमें देखने को मिलता है वॉल्यूम अप डाउन की, ये है पावर की। करते हैं लेफ्ट साइड में, तो यहाँ पे दिया गया है एक सिम ट्रे जहाँ पर कि आप 2 सिम कार्ड के साथ में मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। दोस्तों बॉटम साइड की तरफ हमको देखने को मिलता है USB Type-C चार्जिंग पोर्ट। यहाँ पे दिया गया है 3.5 जैक, प्राइमरी माइक, यह है स्पीकर ग्रिल और ऊपर की तरफ हमें देखने को मिल जाता है सेकेंडरी माइक्रोफोन। करते हैं बैक साइड में, तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है क्वाड कैमरा सेटअप, LED फ्लैश, फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर और यहाँ पर है सैमसंग का ब्रांडिंग। तो दोस्तों ये था इस फ़ोन का फिजिकल ओवरव्यू। चलिए मैं अब जल्दी से इस फ़ोन को कर लेता हूँ कंप्लीट सेटअप और आपको मिलता हूँ इस फ़ोन की होम स्क्रीन पर। और दोस्तों फ़ोन हो चुका है कंप्लीट सेटअप और हम आ गए हैं सैमसंग Galaxy M31 के होम स्क्रीन पे। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिस्प्ले जो कि आपको काफ़ी अमेजिंग देखने को मिलने वाला है, क्योंकि इस फ़ोन में आपको मिलता है एक सुपर एमोलेड पैनल, फुल HD प्लस के रेजोल्यूशन यहाँ पे यूज़ किए गए हैं और जो स्क्रीन साइज़ है वो है 6.4 इंचेस का। और दोस्तों साथ ही यहाँ पे आप देख सकते हैं जो बेजल साइज़ है ये भी काफ़ी कम है। इनफैक्ट आप हेड का साइज़ देख सकते हैं जो कि काफ़ी कम रखने की कोशिश की गई है। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं डिस्प्ले की, तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि सैमसंग का डिस्प्ले नो डाउट अमेजिंग डिस्प्ले क्वालिटी आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, क्योंकि यहाँ पे यूज़ किया गया है एक सुपर एमोलेड पैनल। तो डिस्प्ले का परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। काफ़ी पंची और ब्राइट कलर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, काफ़ी वाइब्रेंट कलर्स आपको देखने को मिलते हैं। तो नो डाउट डिस्प्ले से तो यहाँ पर कोई भी कंप्लेन नहीं होने वाली। इनफैक्ट मैं यही कहूँगा कि इस फ़ोन के की हाईलाइट फीचर में सबसे पहले आता है इस फ़ोन का डिस्प्ले। दोस्तों आपको बता दें कि यह फ़ोन काम करता है सैमसंग के One UI 2.0 के साथ में। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे आपको आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉयड 10 देखने को मिलने वाला है। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात हमको देखने को मिल रही है सैमसंग Galaxy M31 में। दोस्तों अब चलते हैं इस फ़ोन के एक और की हाईलाइट फीचर की तरफ, जो कि है इस फ़ोन का कैमरा। जी हाँ, यहाँ पे दिया गया है 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, जो कि हमने सैमसंग के इस प्राइस में पहले किसी भी फ़ोन में नहीं देखा है। यहाँ पे टेस्ट करेंगे इस कैमरे को। बाकी आपको बता दें कि यहाँ पर हमें एक अल्ट्रा वाइड सेंसर, एक माइक्रो सेंसर और एक डेप्थ सेंसर भी दिया गया है। और अगर हम यहाँ पे बात करते हैं फ्रंट कैमरा की, तो 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले तो आप देख सकते हैं कुछ ऑटो मोड में लिए गए पिक्चर्स और कैमरे की फर्स्ट इंप्रेशन की इमेजेस देखकर आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा कि जी हाँ, ये अब तक का बेस्ट कैमरा फ़ोन हो सकता है अगर हम बात कर रहे हैं मिड रेंजर प्राइस की सैमसंग के फ़ोन्स में।
काफ़ी अमेजिंग पिक्चर्स मुझे यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। कुछ पोर्ट्रेट पिक्चर्स भी आप देख सकते हैं और यहाँ पर भी मैं कहूँगा कि कमाल की पिक्चर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ वाइड एंगल पिक्चर्स, कुछ माइक्रो शॉट्स। मुझे लगता है कि नो डाउट काफ़ी कमाल का कैमरा आपको सैमसंग के इस डिवाइस में देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पर आप कुछ सेल्फी पिक्चर्स भी देख सकते हैं जो कि हमने लिए हैं इसके 32 मेगापिक्सल के सेल्फी कैमरा से। दोस्तों आपको बता दें कि इस फ़ोन से आप 4K रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। जी हाँ, रियर कैमरे से 4K रिकॉर्डिंग तो आप कर ही सकते हैं और ये आप वीडियो देख रहे हैं जो कि 4K में ही रिकॉर्ड किया गया था। हालांकि दोस्तों इसे अपलोड 1080 पिक्सल्स भी किया गया है। और दोस्तों इतना ही नहीं, सैमसंग गैलेक्सी M31 से आप 4K रिकॉर्डिंग फ्रंट कैमरे से भी कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियोस के लिए यहाँ पर आपको सुपर स्टडी मोड भी देखने को मिल जाता है, तो काफ़ी शेक फ्री वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। और रिजल्ट तो खैर आप देख ही सकते हैं इस वीडियो में कि यहाँ पर काफ़ी स्टेबल वीडियो हमको देखने को मिल रही है। तो दोस्तों ये था इस फ़ोन का कैमरा जो कि मैं कहूँगा कि काफ़ी अमेजिंग देखने को मिला। अब बात कर लेते हैं इस फ़ोन की एक और की हाईलाइट फीचर की, जो कि है इस फ़ोन का बैटरी। जी हाँ, 6000 mAh का बैटरी आपको इस फ़ोन में देखने को मिलता है। और सबसे अच्छी बात, जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया था, कि इस फ़ोन को हाथ में लेने के बाद आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता है कि ये फ़ोन भारी है या फिर थिकनेस ज़्यादा है। जी नहीं, आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा। तो 6000 mAh का बैटरी है, नो डाउट आपको कमाल का बैटरी बैकअप यहाँ पे देखने को मिलेगा। और साथ ही यहाँ पर आपको 15 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों अगर हम बात कर रहे हैं इस फ़ोन की परफॉर्मेंस की, तो आपको बता दें कि इस फ़ोन में हमें एक्जीनोस का 9611 चिपसेट देखने को मिलता है, जो कि हम सैमसंग के पहले कुछ फ़ोन्स में ऑलरेडी देख चुके हैं। तो नो डाउट यहाँ पर हमें काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। इनफैक्ट यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ पबजी गेम प्ले की, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। जी हाँ, काफ़ी स्मूथ गेम प्ले यहाँ पर हमको देखने को मिलता है। तो परफॉर्मेंस भी इस फ़ोन का हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलने वाला है। आपको बता दें कि इस फ़ोन में हमें 6GB रैम के साथ में 64GB और 128GB स्टोरेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा। और अगर आप और बढ़ाना चाहते हैं स्टोरेज को, तो वो भी आप एक्सटेंड कर सकते हैं एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड को इंसर्ट करके। दोस्तों आपको बता दें कि सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, जो कि रियर साइड में माउंटेड है और ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट और एक्यूरेट काम करता है। और जो रिस्पॉन्स टाइम है ये काफ़ी फास्ट हमको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर आपको फेस अनलॉक का फीचर भी देखने को मिल जाता है, तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं एंटरटेनमेंट की। तो जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पर आपको जो डिस्प्ले है वो काफ़ी बढ़िया देखने को मिलने वाला है, क्योंकि सुपर एमोलेड पैनल यहाँ पे दिया गया है। जो बैटरी है 6000 mAh का है, तो मीडिया कंज्यूम तो आप डेफिनेटली यहाँ पर करने ही वाले हैं। तो वीडियो क्वालिटी आपको काफ़ी अमेजिंग देखने को मिलेगी, क्योंकि जो पैनल है वो सुपर एमोलेड दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर आपको वाइड वन L1 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं साउंड की, तो यहाँ पर आपको बता दें कि M31 सपोर्ट करता है डॉल्बी एटमॉस साउंड को। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पर आपको काफ़ी अमेजिंग साउंड एक्सपीरियंस भी होने वाला है। तो दोस्तों ये था अनबॉक्सिंग सैमसंग गैलेक्सी M31 का, और साथ ही यहाँ पर हमने आपको क्विक रिव्यू भी दिया है इसी डिवाइस का। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। और मुझे दोस्तों ये भी उम्मीद है कि आपको ये डिवाइस पसंद आया होगा, क्योंकि काफ़ी अग्रेसिव प्राइसिंग के साथ में ये डिवाइस इंडिया में लॉन्च हुआ है। तो चलिए अब बारी है गिव अवे की, कि कैसे एंटर करना है आपको गिव अवे में। बहुत ही सिंपल से रूल्स को फॉलो करना है। सबसे पहले इस वीडियो को करना है लाइक, शेयर और नीचे लिखना है कमेंट कि इस फ़ोन में, जी हाँ, सैमसंग गैलेक्सी M31 में आपको सबसे ज़्यादा क्या पसंद आया, वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। हम कमेंट पिकर वेबसाइट से एक कमेंट को पिक करेंगे और वही होगा इस गिव अवे का विनर। लेकिन यहाँ पे बहुत ही छोटे से रूल्स हैं। सबसे पहले तो आपको सिर्फ एक ही कमेंट करना है। अगर आप मल्टीपल या फिर एक से ज़्यादा कमेंट करते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप सिर्फ एक ही कमेंट करें। और इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट रूल है, आपको हमें फॉलो करना होगा इंस्टाग्राम और ट्विटर पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ पे जाके आप फॉलो कर सकते हैं और हमें सब्सक्राइब करना होगा यूट्यूब पर। तो ये बहुत ही सिंपल से रूल्स को फॉलो करना है और आप गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो बस दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपके पास कोई सवाल या सुझाव हो तो वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगला ऐसे ही किसी वीडियो में। तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें।